राजपूताना राइफल्स इंडिया की ओल्डेस्ट और फर्स्ट राइफल रेजिमेंट है। इसको 1921-22 में फॉर्म किया गया था एज 6th राजपूताना राइफल्स रेजिमेंट, पर ये 10 जनवरी 1775 से एक्टिव है। 1947 में इसे ट्रांसफर किया गया टू न्यूली इंडिपेंडेंट इंडियन आर्मी एज राजपूताना राइफल्स। राजपूताना राइफल्स एक फिक्स्ड क्लास रेजिमेंट है जिसमें इक्वल प्रोपोर्शंस में जाट्स और राजपूत को रिक्रूट किया जाता है। इसमें 19 रेगुलर बटालियंस, 4 राष्ट्रीय राइफल्स बटालियंस और 2 टेरिटोरियल आर्मी बटालियंस मौजूद हैं। राजपूताना राइफल का मोटो है वीर भोग्या वसुंधरा, द ब्रेव शैल इनहेरिट द अर्थ, और इनका वॉर क्राई है राजा रामचंद्र की जय, विक्ट्री टू किंग रामचंद्र।